एक छोटा सा गेम खेल रहे हैं अली भाई आपके साथ जी। और आपके साथ भी ऑफ कोर्स आप आएंगे। छोटा सा गेम है, इसमें सिर्फ गेम का नाम है या। ओके। ये उर्दू वाला या है। अच्छा या। हाँ, ठीक है। पहला सवाल अली भाई, कराची या लाहौर? कि जितना प्यार मुझे लाहौर में मिला है उतना ही प्यार मुझे कराची में भी मिला। तो मैं किसी एक, जैसे बच्चे हैं ना आपके, आप बच्चों में फर्क नहीं कर सकते, इस तरह कराची लाहौर है मेरे लिए। भाभी, शॉपिंग स्प्री या लॉन्ग ड्राइव? लॉन्ग ड्राइव। लॉन्ग ड्राइव। अली के साथ सोचा शोहर के ड्रामे या शोहर के ड्रामे? शोहर के ड्रामे। ड्रामे ना, हाँ, ड्रामे बाज। दौर या बज्जात? दौर। दौर नहीं, डोर। या बज्जात दौर? नहीं, बज्जात। बज्जात क्योंकि बज्जात ने ऑन अ पर्सनल लेवल मेरी पर्सनालिटी को बहुत चेंज किया, बहुत ज़्यादा चेंज किया। मुझे बज्जात के सेट पे ऐसे चैलेंजेस का सामना हुआ जो मुझे पिछले 8 सालों में नहीं हुआ था, और फिर उन चैलेंजेस की वजह से मुझे उन्हें काउंटर करने का पता चला कि काउंटर कैसे करना है। जब आप कॉर्नर हुए हो तो कैसे वहाँ से निकलना है। शोहर के ताने या शोहर के खराटे? ताने नहीं देता, खराटे लेते हैं। कराटे लेते। अच्छा, किस किस्म के खराटे होते हैं आपके? वो होते हैं कुछ खराटे होते हैं छोटे छोटे, कुछ होते हैं ये वाले होते हैं। यार ये बड़े अनोइंग होते हैं। लेकिन ये बड़े सिर्फ कराटे नहीं होते ना, अली सोते में बोलता बहुत है। मैं भी करता हूँ, बहुत बोलता है। मैं भी करता हूँ, पकड़ा गया हूँ 2 बार तो। मैं भी पकड़ा। यार ये कौन है? मैंने ये कब लिया? अच्छी बात यह है कि मैंने नाम नहीं लिया था, लेकिन पकड़ा मैं गया। काम कर लिया था। ये पूछना चाह रहा था कि कोई ऐसा रोल, आपने बहुत रोल किए, किस रोल ने करियर को इम्प्रूव किया? मेरे करियर को जो लगता है कि मुझे लगता है सबसे बड़ा जो किक मिला था वो तुम कौन पिया से मिला था, बिकॉज उसके डायरेक्टर बहुत अच्छे थे। और आई एंटर्ड दैट प्रोजेक्ट एज वन एक्टर बट आई एग्जिटेड एज अनदर। बहुत डिफरेंट उन्होंने मुझे बहुत सीन्स को करने के बहुत डिफरेंट मूड्स बताए यासिर भाई ने। सो वो उनका रिगार्ड हमेशा है। जो मेरे करियर को मेजर पुश मिला वो खाली हाथ से मिला था, जो सैयद वजाहत हुसैन ने डायरेक्ट किया था। सही है। दैट वाज वन प्रोजेक्ट जो मुझे लाइमलाइट में लेके आया था। भाई फैन, इतने सारे फैंस हैं, क्या कोई ऐसी कभी हरकत हुई है जो नहीं होनी चाहिए थी? 2-3 दफ़ा इस तरह का इंसिडेंट हुआ है कि जिसमें मुझे कंट्रोल करना पड़ा अपने आप को। है? हाँ, बहुत खूबसूरत लड़की थी। बहुत खूबसूरत लड़की तो वो भाई की फैन नहीं होती कभी भी। आप खड़े हो जरा, मैं आपको बताता हूँ। देखकर आप अली अब्बास हैं। मेरी वाइफ भी देख रही है। हाँ, मेरी भी वाइफ देख रही है। मैं अली अब्बास। आप अली अब्बास हैं, अमीर आप अपनी फैमिली के साथ खड़े हैं हाँ। और कुछ बात कर रहे हैं और शायद कहीं जा रहे हैं। और मैं फैन। हम ना तुम दुम्बा कढ़ाई बना लूँ? ओ भाई, क्या हाल है? ठीक हो? फोन है? एक फोन, सेल्फी लेनी थी तेरे साथ। हाँ। हंसले यार, क्या हो गया? अच्छा, क्या कर रहा है आजकल फिर? 1 मिनट ठहर जा। अरे इधर आओ, इधर आओ। देखो कौन है ये, कौन है देखो। अब वो आंटी ने पहचानती नहीं वो नहीं, वो आंटी पहचानती हैं। आंटी के गोद में एक बच्चा है, ये इसके साथ एक तस्वीर खिंचवा लें। बहुत बड़ा फैन है भाई, खिंचवा ना। इतना सा बच्चा? खींचो खींचो खींचो, पकड़ना ऊंचा करके पकड़, खींचो। ये क्या कर दिया? और फिर क्या नंबर क्या है बता? नंबर दे नहीं सकता। नंबर नहीं दे सकता, अलाउड नहीं है। अरे यार नंबर बता दे, क्या हो गया? नहीं तंग करूंगा तुझे। अलाउड नहीं है। चल ठीक है, ठीक है। चलो भाई, और खिंचवानी है किसी ने तस्वीर? नहीं। अच्छा चलो, अब ना दुम्बा कढ़ाई कैंसिल कर दो। मैं लाहौर में बैठा हुआ था, अभी इधर ही लाहौर में, और खाना खा रहा था अकेला किसी रेस्टोरेंट में। एक बंदा आया, उसने मुझे कुछ भी नहीं कहा, आया चला गया। मुझे पहली बार गुस्सा आया। अच्छा, ऑब्जेक्टिफाइड फील हुआ। ये भी होता होगा यार, कहीं देखा है तुम्हें? नॉर्मली मैं फ़ैन मोमेंट्स अली के बहुत ज़्यादा एंजॉय करती हूँ, और मैं हमेशा अल्लाह का शुक्र कर रही होती हूँ जब लोग आ भी रहे होते हैं तो मैं दिल में माशाल्लाह माशाल्लाह पढ़ती रहती हूँ, क्योंकि ये वर्क रियली हार्ड फॉर ऑल दिस और ये डिजर्व करता है। बट कभी जब लोग आपकी पर्सनल स्पेस या प्राइवेसी को नहीं करते रिस्पेक्ट, तो थोड़ा सा फिर उसका बॉदर होते हैं। जैसे हम एक दफ़ा मूवी देखने गए, हम लोग बहुत शौक से और इन्वॉल्व होकर मूवी देख रहे हो, उस लड़की ने मेरे जो साथ बैठी थी मुझे पोक करके कि आपके साथ जो है ये एक्टर है जी, ये आपके हस्बैंड है जी, इनको ज़रा इधर कर दें। अरे
मैंने कहा अच्छा, मतलब आप इधर आ जाइए। नॉर्मली मैं बहुत इनकरेज, जैसे कोई शर्मा रहा हो, सेल्फी लेना चाह रहा हो, तो मैं हमेशा इनिशिएट करती हूँ कि अच्छा मैं ले देती हूँ, आप लोग आ जाओ, या कोई पेरेंट बच्चे को लेके आए तो मैं हमेशा करवा देती हूँ कि व्हाई नॉट। बट अच्छा मैंने कहा चलो कोई नहीं, वो बैठ गई, पूरी मूवी वो अली से बातें करती रही और मैं बैठ के और अली अनॉय हो रहा है, मुझे कह रही क्या किया तुमने मेरे साथ, मैं अब हट भी गई? मैं हट गई, मैंने अपनी जगह बहुत बहुत आराम अच्छी से मूवी है, बहुत अच्छी। इतनी महानता मैं अभी तो नहीं कह रहा यार। आराम से मैंने अपनी जगह दे दी। जरा देखो तुम तो चिपक के बैठ जाती हो यार। हाँ नहीं, दूसरों को मौका देना चाहिए। नाज़रीन हज़रात, इस तरह वाकई में इख्तिताम को पहुंच चुका है ये इंटरव्यू। बहुत मज़ा आया, ऐसा लगा ही नहीं कोई सेलिब्रिटी, कोई मेहमान, कोई बड़े लोग आए हुए, बल्कि ऐसा लगा घर के लोग आए हुए। बहुत मज़ा आया अली और हमना। इसी तरह रहिएगा, इसी तरह खुश रहिए। और आप ख़वातीन हज़रात 12 बज चुके हैं, खुदा के वास्ते अब जाके सो जाइए, सोया भी करें आप लोग कभी। जाए, गुड नाइट, बाय।